यूपी में अप्रीला में लिविंग कर रहे हैं। फ्रंट टायर में इसका पॉकेट है क्या, चेंज पॉकेट? तो तुम्हारा हो जाएगा। पता है पूरा। ये आदमी बोल रहा है कि इसका चेंज पॉकेट फ्रंट पे तो दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पे है नहीं। इसमें क्या गियर बॉक्स? Yeah, what's up guys, it's Subhadeep here. Welcome back to my YouTube channel SLG74 Rider. So से हो आप लोग, आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। एंड सो आज हम लोग चेन ल्यूबिंग करने वाले हैं रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 एंड उसके बाद होने वाला है RDR 164V का। तो वीडियो को स्किप नहीं करके लास्ट एंड तक ज़रूर देखना। ये है कैंगरू चेन क्लीनर एंड कैंगरू चेन ल्यूब, ये यूज़ होगा आज ये दो बाइक्स पे। अप्रीला भी यूज़ हो सकता है अगर उनका ओनर चाहेंगे तो। होगा अप्रीला का भी चेन क्लीन होगा। अप्रीला का भी चेन क्लीन होगा। हाँ। यही दोनों। हाँ वही दोनों। अच्छा ठीक है, पहले हम लोग दोनों का हो जाए उसके बाद, ठीक है। आपको तो इंजन खोलना पड़ेगा। क्या बोले आपका चेन का है? क्यों नहीं है चेन? तो सब गाड़ी में चेन रहता है। आपका तो बेल्ट है। सब गाड़ी में चेन रहता है। वो छोटा वाला पहले सामने का। सब गाड़ी में चेन रहता है। अब पूछो सब गाड़ी में कैसे चेन रहता है? कैसे रहता है? सब गाड़ी में टाइमिंग चेन रहता है। टाइमिंग चेन। एक भी जंप्स नहीं रहना चाहिए, मतलब एक भी मेल नहीं रहना चाहिए। सॉरी, रुके रुके पड़े। स्टार्ट कर दो। हाँ स्टार्ट करके भी करते हैं ना, मैं नहीं करूँगा। जरूरत नहीं। मत कीजिए, हाथ कट जाता है। फिर से क्लीनर डाला जा रहा है, अच्छे से सफाई उसके बाद लीविंग। कैसा लग रहा है आपको करके ल्यूबिंग? आपका भी करेंगे क्या ल्यूबिंग अप्रीला का? ठीक है, चलिए इंजन का पार्ट। या गाइस, तो इतना ही थकता है आज का। सो जिसको वीडियो पसंद है वो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना मेरा चैनल। ऐसा और वीडियो आते रहेगा। सो अब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।